हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग में आपका स्वागत है। आप देख सकते हो खेत में ट्रैक्टर खड़े, गेहूँ भरे, इसमें वो खड़ा है। ये खेत खाली हो गया तरबूज वाला। एक मूंग कट रहा है। व्यू भी देख सकते हो आप सुबह का, मॉर्निंग टाइम का। एक ट्रैक्टर वो खड़ा है, एक ट्रैक्टर ये लगा है, एक ट्रैक्टर ये आ रहा है। ये खड़ा है।